हेलो, गुड इवनिंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और मैं बहुत दिन बाद मिल रही हूँ कि मैं व्लॉग नहीं डाल पाती क्योंकि मेरे घर में मेरी सिस्टर आई हुई, इसकी छोटी सी बेबी हुई। आप लोगों ने व्लॉग देखा था तो मुझे टाइम नहीं मिल पाता। 2 मिनट रुको बेटा, मुझे टाइम नहीं मिल पाता। और आज मेरे सार्थक का बर्थडे है तो देखिए मैं क्या बना रही हूँ खाने में। क्या और इधर देखिए मैं मटर पनीर की सब्ज़ी बना रही हूँ। इधर मिक्स सूखी सब्ज़ी है। फिर उसके बाद ये मेरी सूजी रखी हुई है। मैं बनाऊँगी आज कचौड़ी, पुलाव, रायता। और ये टमाटर देखिए रखा हुआ है, अभी इसमें डालेंगे मिक्स वेज में। और वैसे घर में बनाओ तो बहुत काम हो जाता है। आप लोग देख रहे हैं मेरे पसीना कितना निकल रहा है। हस्बैंड बोल रहे थे कि चलो बाहर चलते, वहीं पर सेलिब्रेट कर लेते, पर अच्छा नहीं लगता मुझे। जब तक घर का खाना ना हो तब तक मुझे समझ में नहीं आता। और आजकल आप लोग जान ही रहे हैं कितने कोई चीज़ सख्त नहीं आ रही है। तो चलिए हैं, मैं मिलते हैं बाद में। ओके बाय।